हेलो गाइस। हम लोग नए नए अभी यूट्यूब पे चैनल पे अपना ये वीडियो वगैरह डाल रहे हैं। अभी हम लोगों को नहीं पता है कि ये मुझसे बन रहा है अच्छे से या नहीं। अभी हम लोग जा रहे हैं हथियामा में, वायरिंग का काम करते हैं हम, वही वायरिंग करने जा रहे हैं इलेक्ट्रिक का। और अभी हम पहुंचने वाले हैं। रास्ते से हम और भाई जा रहे हैं। पाइप थोड़ा बहुत घट गया था, उसके लिए जा रहे हैं। देखते हैं, इस रास्ते में थोड़ा उठक बैठक, ब्रेकर थोड़ा दिक्कत करता है। पाइप रखने पे फिर कंधे पे दर्द थोड़ा भी करता है। अभी हम लोग पहुँचने वाले